हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर वीकेंड एनालिसिस वीडियो। और यहाँ पे हम वो स्टॉक डिस्कस करेंगे जिनको हम अपकमिंग वीक के लिए अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं एंड वी कैन ट्रैक देम एंड बेस्ड ऑन आवर स्टाइल वी कैन ट्रेड देम। ठीक है, तो पहला स्टॉक है हमारा यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अगर आप देखोगे तो ये हमारा काफी टाइम से कंसोलिडेट हो रहा था, दैट इज आफ्टर दिसंबर। ये इसका कंसोलिडेशन स्टार्ट हुआ था हमारा दिसंबर के टाइम से। तो ये फॉलिंग ट्रेंड लाइन है, रफली हमारे कितने, एक दो तीन, एक दो तीन चार, रफली चार टच पॉइंट्स, फोर टच पॉइंट्स फॉलिंग ट्रेंड लाइन विद फोर टच पॉइंट्स है। ठीक है, और आप इसमें देखोगे ये हमारा ऑल टाइम हाई ब्रेक करने का ही कोशिश कर रहा है। ये हमारा इसका लास्ट हाई ब्रेक करने का कोशिश कर रहा है। जो हमारा स्टॉक है, रफली स्टॉक का प्राइस 75 के आसपास इस इसने उसको ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है। ठीक है, और यहाँ पे हायर हाई और हायर लोज के फॉर्मेशन हो रहा है। ये यहाँ पे एक देखोगे आप, यहाँ पे एक ये रहा, यहाँ से इसने जो हायर हाई की फॉर्मेशन बनाना शुरू किया हुआ है। ठीक है, ये रहा, तो ये हमारा बॉटम बना हुआ था, दिस वाज आवर बॉटम, और इसके बाद ये हायर लोज का फॉर्मेशन। तो ये रहा स्टॉक, ऐसे करके हमारा मूव कर रहा है, इट हैज ऑलरेडी ब्रोकन। तो यहाँ पे हम लोग इस स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं इस पॉइंट पे 75 के आसपास। 75 के आसपास हम एंट्री ले सकते हैं। तो अकॉर्डिंगली दिस गुड स्टॉक। अगर इसके ऊपर जाता है स्टॉक तो वी शुड डेफिनेटली मेक एन अटेम्प्ट विद स्मॉल स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस मस्ट है, सिस्टम में रखिए। ये मैं बार बार बोलता रहता हूँ। मेंटल स्टॉप लॉस का कोई वैल्यू नहीं है, बिकॉज हम एज अ ह्यूमन बीइंग इमोशनल बीइंग्स हैं। इंडियन बैंक अगर आप देखोगे, ठीक है, ये मैंने ऑलरेडी मार्क किया हुआ है, इट हैज ऑलरेडी ब्रोकन हाई। हाई ब्रोक कर लिया है इसने। आप ये देखोगे यहाँ पे इसने ये बॉटम बनाया हुआ था, ये डबल बॉटम बनाया हुआ है। ठीक है, और ये हायर बॉटम बना हुआ है। बेसिकली हायर बॉटम बोल लो आप या हायर लोज बोलो, यहाँ पे इसने ये हायर लो बनाया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पॉइंट नोट करने वाला है, यहाँ पे इसने ब्रेक कर दिया था। अगर आप देखोगे तो इसने टाइम फ्रेम को हमारे ब्रेक कर दिया था। ब्रेक करने के बाद इट केम फॉर अ रीटेस्ट, रीटेस्ट किया, देन इट इज अगेन ब्रेकिंग इट आउट। तो यहाँ पे हमारा एक अटेम्प्ट बनता है, ठीक है, विद अ स्मॉल लॉस। 305, 300, ये हमारा कितना है, हाँ 307, 300 के आसपास का स्टॉप लॉस रख के वी कैन मेक एन एंट्री अराउंड 324 और 325। ठीक है, तो दिस इज अगेन वन ऑफ माय वीकेंड एनालिसिस पिक, इंडियन बैंक। apart from this there are two more stocks and from the same sector, that is PSU banks. तो इसमें ये इंपॉर्टेंट नोट करने वाला है कि PSU बैंक एज अ सेक्टर इज परफॉर्मिंग। तो अगर मैं आपको ये चार पांच स्टॉक दे भी रहा हूँ एंड इफ यू डोंट फाइंड इट इंटरेस्टिंग, तो आप इसको एज अ होमवर्क लीजिए और यू गो एंड एनालाइज द सेक्टर, जिसमें अगर इफ यू आर एबल टू फाइंड उसमें से कोई अदर स्टॉक लग रहा है आपको अच्छा, तो उसमें आप अपना पोजीशन बना सकते हो। तो दूसरा है इंडियन, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस इंडियन बैंक, ठीक है, यूनियन बैंक, देन अगेन नेक्स्ट इज बैंक ऑफ बड़ौदा। बैंक ऑफ बड़ौदा में यू विल फाइंड सेम स्ट्रक्चर। ठीक है, यहाँ पे देखो आप, ये जो हमारा पैटर्न फॉर्मेशन हो रहा है, बॉटम, बॉटम नॉट एबल टू ब्रेक, यहाँ पे इसका ये देखिए हायर बॉटम, अगेन हायर बॉटम, यहाँ से आप देखोगे हायर बॉटम, हायर बॉटम। ये छोटे छोटे इंडिकेटर्स हैं जिनको हम लोग अपनी नजर में सकते हैं। ये हायर बॉटम्स का फॉर्मेशन। अब छोटा सा पॉइंट आप ये देखोगे, इसमें इस इन दोनों के
हाई को ब्रेक किया, दिस गिव्स मी कंफर्मेशन अगेन, और ये जो एरिया है यहाँ पे कंसोलिडेट किया, देन इट हैज मूवन अप, स्टार्टेड इट्स अपवर्ड जर्नी। और यहाँ पे आप देखोगे इस जो हमारा ये हायर एरियाज है, ये वाला जोन ऑलरेडी इसको क्रॉस कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे ज्यादा सेलर्स है नहीं, जितने भी सेलर्स होंगे वो इस एरिया में अब्सॉर्ब हो चुके हैं, तो ओवरहैंग, तो इस स्टॉक में भी हम लोग पोजीशन बना सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा एक दो दिन का कंसोलिडेशन वी कैन एक्सपेक्ट, बट हमें टेल विंड बहुत अच्छी मिल रही है इस सेक्टर में, पीएसयू बैंक्स में। तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द स्टॉक्स वेयर वी में बिल्ड आवर पोजीशन। दूसरा स्टॉक आता है हमारा यूको बैंक। दूसरा ये हमारा लास्ट स्टॉक ही है, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द थ्री स्टॉक्स। अब आप इसका स्ट्रक्चर देखो, ये आप फॉलोइंग ट्रेंड है, कितने टच पॉइंट, एक दो तीन चार, फॉलोइंग ट्रेंड लाइन विद रफली 4-5 टच पॉइंट्स। यहाँ पे इसने बॉटम बनाया है, ये हमारा बॉटम है, ठीक है। अब बॉटम के बाद ये हमारा बॉटम है, अब आप देखो ये हमारा हायर बॉटम, अगेन हायर बॉटम। नेक्स्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग, यहाँ पे इसने इसके प्रीवियस हाई को ब्रेक कर दिया, तो यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन वी कैन एक्सपेक्ट, यहाँ पे थोड़ा सा कंसोलिडेशन के लिए वेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंसोलिडेशन के लिए वेट कर सकते हैं, एंड देन वी कैन एक्सपेक्ट एन अपवर्ड चेन। तो यूको बैंक, so we have in totality discussed four stocks। पहला इंडियन बैंक, यूनियन बैंक, यूको बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा, इन चार स्टॉक्स में है। चारों स्टॉक्स पीएसयू बैंक है, तो एज अ सेक्टर इसमें टेल विंड भी है, तो वी कैन एक्सपेक्ट डिसेंट गेन्स इन कमिंग वीक्स। तो विश यू ऑल द लक, अपना एनालिसिस कीजिए। इफ यू फाइंड माय एनालिसिस हेल्पफुल एंड it is syncing with your analysis, do take positions। Thank you very much.